بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين اللہ تعالیٰ کے عظیم احسانات میں سے اس امت محمدیہ علی صاحبہ افضل الصلاۃ و ازکی التسلیم پر جو انعامات اور جو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم ہیں ان انعامات میں سے ذی الحج کے یہ ابتدائی 10 دن اور 10 راتیں ہیں جن راتوں کی اللہ تعالیٰ نے خود قرآن میں قسم اٹھائی کہ والفجر وليال عشر رئیس المفسرین حبر الامہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا قول یہ ہے کہ یہاں جن 10 راتوں کی اللہ نے قسم اٹھائی ہے وہ ذی الحج کے ابتدائی 10 راتیں ہیں یہ وہ ایام ہیں جن میں ادا کیے جانے والے اعمال اللہ تبارک و تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسند اور سب سے زیادہ محبوب ہیں اور سب سے زیادہ پاکیزہ عمل جو انسان اپنی زندگی بھر یا ماہ و سال میں جو عمل کر سکتا ہے ان تمام اعمال میں سے سب سے پاکیزہ عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان اعمال کو ان بلائیوں اور نیکیوں کو قرار دیا جو کوئی شخص ان 10 دنوں میں یا ان راتوں میں ادا کرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان ذیشان ہے ما من عمل ازکا عند اللہ عز وجل واعظم اجرا من خیر تعمله فی عشر الاضحی کہ کوئی عمل پاکیزہ اللہ کے ہاں سب سے زیادہ پاکیزہ عمل اور اجر و ثواب کے اعتبار سے سب سے زیادہ عظیم عمل ان دنوں میں ذی الحج کے ابتدائی 10 دنوں میں کیے ہوئے اعمال کا مقابلہ کوئی دوسرا عمل نہیں کر سکتا اور اسی طرح ان اعمال سے زیادہ پاکیزہ عمل اور کوئی عمل ہو ہی نہیں سکتا تو ان اعمال میں سے جو ان 10 دنوں میں سے بھی جو افضل ترین دن ہیں 10 ذی الحج 10 ذی الحجہ جس کو یوم النحر بھی کہا جاتا ہے قربانی کے دن یہ سب سے افضل ترین ان 10 دنوں میں سب سے زیادہ افضل یہ 10 ذی الحجہ 10 ذی الحج ہے اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پاک کے مطابق اس دن انجام دینے والے اعمال میں سے جہاں انسان عید کی نماز پڑھتا ہے جہاں انسان اللہ تعالیٰ کی کبریائی اور اللہ کی وحدانیت کا اعلان کرتا ہے اور ان اعمال میں سے افضل ترین عمل اللہ کے سامنے جانوروں کا خون بہا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس مقرر کردہ طریقے کے مطابق جو حضرت ابراہیم خلیل اللہ اور جو حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت ہے اس کو زندہ کرتے ہوئے اس دن جو قربانی کی جاتی ہے جو جانور کا خون بہایا جاتا ہے یہ سب سے زیادہ افضل اور سب سے زیادہ اللہ کے ہاں مقبول اعمال میں سے نیکیوں میں سے ایک نیکی ہے یہاں بہت سے لوگ یہ غلط فہمی پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں جن کے دماغوں میں فطور ہے جن کے عقل پہ پردہ پڑا ہوا ہے وہ یہ کہتے کہ ان جانوروں کو ذبح کرنے سے ان قربانیوں کو ان جانوروں کو قربان کرنے سے زیادہ بہتر یا زیادہ اچھا عمل یہ ہے کہ یہ پیسہ کسی غریب کے کام آ جائے یہ پیسہ جی کسی نیک اور کام میں لگا دیا جائے بجائے گوشت کھانے یا گوشت کھلانے کے بجائے ان بے شمار جانوروں کو ذبح کرنے کے زیادہ افضل اور زیادہ بہتر یہ ہے
कि जो इस पर जो पैसा खर्च आता है, जो कीमत उसकी अदा की जाती है जानवरों की, वो गरीब गुरबा किसी बेवा या किसी गरीब लड़की जो शादी नहीं कर सकते माली वसाइल ना होने की वजह से, उनकी मदद की जाए बजाय जानवर ज़िबह करने, बजाय गोश्त खाने या खिलाने के। ये उनके अक्ल में फतूर की दलील है कि जिस इबादत को अल्लाह तबारक व ताला ने अपने दीन की शाइर में से शाइरुल्लाह करार दिया हो, वल्बुदन जअलनाह लकुम मिन शाइरिल्लाह, कि अल्लाह ताला ने कुर्बानी के जानवर, खुसूसन यहाँ ऊँट का जिक्र हुआ लेकिन सब जानवर इसके अंदर शामिल हैं, कि ये शाइरुल्लाह में से है। ये वो निशानियाँ हैं जिनसे पता चलता है कि इंसानी माशरे में दीन कायम है। ये दीन की निशानी है, ये शियार है, शाइरुल्लाह है। और क़ुरान पाक की दूसरी आयत है कि वमन युअज़्ज़िम शाइरल्लाह फ़इन्नहा मिन तक़्वल क़ुलूब, जो कोई शाइरुल्लाह का एहतराम करे, जो कोई शाइरुल्लाह के अजमत को माने, तस्लीम करे, ये दिल के तकवा परहेजगारी की दलील है। लिहाजा ये कह देना कि इन जानवरों की बजाय उस पैसे को गरीब गुरबा पर खर्च करे, ये गलत फहमी है, ये कज फहमी है, ये दिल दिमाग में इस्लाम और शायर इस्लाम के ख़िलाफ़ जो छुपा हुआ जो बुग़्ज़ है, जो कराहत है, ये उसका इजहार है। कोई इबादत किसी दूसरी इबादत का मुकाबिल नहीं हो सकती, एवज़ नहीं हो सकती। हर इबादत को उसी खुलूस के साथ, उसी रूहानियत के साथ अदा करना लाजमी है। उन्हीं इबादत में से ये क़ुरबानी का है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर साल जहाँ दो कुर्बानी करते थे, आपने हज के मौके पर, हज्जतुल वदा के मौके पर आपने 100 ऊँटों की कुर्बानी दी। ये किस बात की दलील है कि असल ये नहीं है कि आप गोश्त खा रहे हैं या आप गोश्त खिला रहे हैं। लन यनालल्लाहु लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक्वा मिनकुम, इन जानवरों को ज़िबह करते हुए, इन कुर्बानियों को अल्लाह के सामने पेश करते हुए आपके दिल की कैफियत क्या है, किस हद तक आप में तकवा है, किस हद तक लिल्लाहियत है। अल्लाह तो उस चीज़ को देखता है, और ये चीज़ इन कुर्बानियों को अल्लाह के सामने पेश किए बग़ैर इंसान के दिल की कैफियत अल्लाह ताला ही जानता है। लेकिन अल्लाह तबारक व ताला ने जिसे शाइरा कहा हो, शाइरुल्लाह कहा हो, उसके मुतालिक ये हर्जा सराई, उसके मुतालिक ये गलत फहमी कि बजाय जनाब जानवर ज़िबह करने के उस पैसे को काम में लगा जाए। कल कलाम कोई पागल उठेगा और ये कहेगा कि नमाज में जो हम वक्त लगाते हैं, बेहतर ये है कि उतना वक्त किसी गरीब के काम आ जाए। कल कोई पागल उठेगा कहेगा कि ये जो हज पर इतना पैसा खर्च होता है, उम्रे पर पैसा खर्च होता है, यानी इन मुस्तकिल दीन और मुस्तकिल इबादात को अगर वो इस तरह के अपने ख्याल के मुताबिक अगर वो फेरने या बदलने की कोशिश करेगा तो दीन का हुलिया ही बिगड़ जाएगा। लिहाजा दीन को उसी तरीक़े से हम कायम रख सकते हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम रखा, जिसके कायम रखने का आपने हुक्म दिया, और अल्लाह ताला ने खुसूसी तौर पर कुर्बानी को शाइरुल्लाह में शामिल फरमाया है। तो हमें बजाय इधर उधर की बातें करने के, बजाय बहाना ढूंढने के, अल्लाह ताला के हुक्म, असल मकसद क्या है, या असल मकसद कुर्बानी का अल्लाह के हुक्म बजा लाना है। जो आयत करीमा शुरू में मैंने आपके सामने पढ़ी, अल्लाह तबारक व ताला ने उस आयत में तारीख़ कुर्बानी, फ़लसफ़ा कुर्बानी, मकसद कुर्बानी बयान फरमाया। तारीख़ ये है कि वलिकुल उम्मतिन जअलना मनसका, हमने हर उम्मत के लिए एक कुर्बानी का तरीक़ा मुकर्रर किया है ताकि वो अल्लाह का नाम उन चौपाओं पर ले जो अल्लाह ने उनको बतौर रिज़्क़ अता कर रखा है। ये शुरू से लेकर अब तक और अल्लाह के हुक्म से क़्यामत तक ये चीज़ रहेगी जो अल्लाह ने मुकर्रर फरमाया हर उम्मत के लिए। ये सिर्फ उम्मत मुहम्मदिया के लिए नहीं, बल्कि वलिकुल उम्मतिन जअलना मनसकन, किस लिए, लियज़कुरु इस्मल्लाहि अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनाम, ताकि अल्लाह के अता किए हुए चौपाओं में अल्लाह का जिक्र करे, अल्लाह का नाम ले। असल मकसद जो है वो जिक्र है, असल मकसद अल्लाह के हुक्म बजा लाना है। लियज़कुरु इस्मल्लाहि अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनाम, और फिर
अल्लाह की किबरियाई, अल्लाह की वहदानियत, फ़ाइलाहुकुम इलाहु वाहिदुन फलहू अस्लिमू, यह है गर्ज़ व गायद, यह है मकसद कि असल अल्लाह के हुक्म के ताबे होना है, सर तस्लीम खम होना है। अल्लाह के हुक्म चाहे आपके मेरे समझ में आए या ना आए, उन अहकामात को बजा लाने ही में इंसान की भलाई भी है, मुआशरे की भलाई भी इसी में है, कामयाबी इसी में है। जैसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से अल्लाह ने फरमाया था कि इज़ क़ाला रब्ब अस्लिम क़ाला अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन, कि मेरे हुक्म के ताबे हो जा, तो इस्माइल इब्राहीम ने कहा कि अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन, और उसका मुजाहरा भी अपने अकलौते बेटे को ज़िबह करने की तैयारी करते हुए, फलम्मा अस्लमा वतल्लहु लिलजबीन वनादैनाहु अय्या इब्राहीम क़द सद्दक़्त रुया। असल मकसद गर्ज़ व गायत हुक्म इलाही के सामने सर झुकाना है, सर तस्लीम खम करना है, अपनी राय और अपने ख्यालात को दीन के सामने पेश करने के बजाय इंसान को ये देखना चाहिए कि अल्लाह का हुक्म क्या है, रसूल का हुक्म क्या है, उस हुक्म को बजा लाने ही में दीन और दुनिया की भलाई है। अल्लाह हमें इस बात की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।